बढ़िया सुंदर मकान बन के तैयार हो गया और मकान के बाहर लिखते हैं जायसवाल भवन, शर्मा भवन, तिवारी भवन, ये सब घर के बाहर लिखते हैं। क्या जरूरत है आपके सरनेम को नाम लिखने से या नहीं लिखने से जो इंसान है वो भगवान का या परमात्मा का नाम ले लेगा। अब ये नाम लिखने ना लिखने की बात कर रही है, अरे कहीं परमात्मा का नाम लेना है, पूजा अर्चना करनी, ये तो इन्होंने बताया।